कौन सिखाता है चिड़ियों को की करना? कौन सिखाता पटक पटक कर उनको चलना फिरना? कौन सिखाता फूल तोड़ना दाने चुप चुप खाना? कौन सिखाता इनके लाला कर घोंसले बनाना? कौन सिखाता बच्चों का लालन पालन, उनको पाका प्यार दुलार चौकी? कौन सिखाता उनको कुदरत का या खेल? वही हम सबको सब कुछ देती, किंतु नहीं बदले में हमसे कुछ भी महा लेती। हम सब उसके अंत कैसे चलो पक्षी पक्षी चारे, हम सब उसके वंशज जैसे सुलतान। थैंक यू। अगर आपको मेरी कविता अच्छी लगी हुई तो सब्सक्राइब थैंक यू।